हेलो फ्रेंड्स, माई सेल्फ प्रवीण सिंह और आप देख रहे हैं प्रवीण मेडिकल। दोस्तों, आजकल के बदलते मौसम में हमको इस टाइम सर्दी जुकाम बुखार की शिकायत हो रही है। तो उसके लिए हम प्राथमिक उपचार के लिए आपको हम विक्स एक्शन 500 mg टैबलेट के बारे में बताना चाहेंगे। इसका जो कंपोजिशन है, फिनाइलप्रीन हाइड्रोक्लोराइड है, पैरासीटामॉल है और डाईफिनाइलमीन है हाइड्रोक्लोराइड, कैफीन टैबलेट है। इसको आपको फर्स्ट एड के तौर पे एडल्ट की डोज 1 टैबलेट सुबह और दोपहर और शाम को, और पैरासीटामॉल की डोज 4 डोज से अधिक नहीं लेनी रहती हैं। इसके लिए आप अपने नज़दीकी डॉक्टर की सलाह लेने के बाद ही ले सकते हैं, और आप 3 टाइम इसको यूज करके अपना नॉर्मल कफ कोल्ड फीवर को रिलैक्स पा सकते हैं। ठीक है, ओके, थैंक यू सो मच वॉचिंग माई चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब। थैंक यू।